कैटल फार्म। और एक ऐसी बकरी दिखाते हैं ना, इतनी प्यारी है ना, ये देखें गाइस माशाल्लाह। इसका मैं आपको फ्रंट लुक दिखाता हूँ, माशाल्लाह क्या प्यारी है। अरे भाई हाथ तो लगा रहे। और गाय भी दिखाओ, गाय दिखाओ, गाय दिखाओ। गाय, ये रही गाय, ये तो खुर्राट लग रही है थोड़ी थोड़ी। और ये भी देख सकते हैं आप, ये भी दिखाओ यार, यार दिखाओ। गाइस हमारे, मैंने एक गाय देखी जब हम ब्लॉगिंग नहीं करते थे, फिर हमारे पिछले साल जैसी लग रही है। एक सेकंड, ये देख सकते हैं। और ये हमारे पिछले साल जैसी लग रही है। ये भी ओ तेरी खैर मार दिया भाई। ये भी दिखाओ। ओ माशाल्लाह क्या ब्यूटी है गाय की, माशाल्लाह माशाल्लाह ब्यूटीफुल। और ये गाइस ये तो बहुत ही प्यारी गाय है, मुझे गुस्से वाली लग रही है थोड़ी। साथ भाई प्यार करके दिखाओ यार, ये गुस्सा है, खुर्राट लग रही है शक्ल से। जल्दी दिखाओ यार। ये हमारे जैसी लग रही है लेकिन। ये देखें भाई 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 ध्यान से, भाई साथ भाई। सर देख सकते हैं, अभी मेरी इधर लगी है। गाइस देख सकते हैं, ये देखें। तेरे क्या हो रहा है भाई, इधर मुगल कैटल फार्म का ज़्यादा ही खतरनाक कैटल। ये हम आए हुए मुगल कैटल फार्म। गाइस देख सकते हैं हम लोग। लोकेशन है नाज़माबाद, नॉर्थ नाज़माबाद। मोबाइल दो भाई आप देख सकते हैं। अरे बकरे दरवाजे खोल रहे हो तुम, भाई क्या है। नाज़माबाद इसकी लोकेशन है। और ये बकरा तो अलग ही है भाई। और भाई आओगे मेरे साथ, खरीदोगे, ले ले तुम्हें। भाई आप देख सकते हैं मुगल कैटल फार्म, वो देख सकते हैं। ये और गाइस ये गाय खुर्राट है। उधर भी दिखाओ। आपने ये नहीं दिखाया यार आशिर। हाँ दिखा दिया। बकरी ये देखें डरपोक की आप शक्ल देख सकते हैं यहीं से। गाइस बहुत शार्ट हो जाओ। तो आज के लिए इतना ही, बाकी के लिए हाफिज़।